Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Okay, so friends, today the session is dated on January 19, 2022. और जैसे आप सबको पता है कि हमने आज जो हमारा कल हमने लेटर राइटिंग फिनिश भी किया था और लगभग फॉर्मेटिंग सारा देख लिया था, लेकिन हमारा कुछ नेटवर्क शायद टूट गया था फिर से, तो उस चक्कर में फिर क्लास हमें एंड करनी पड़ी थी और फिर हमने क्लास एंड भी करी थी. ठीक है, सो गाइस बिल्कुल एंड में चलेंगे आज. सबसे पहले अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ, जहाँ पे हमने खत्म किया था वहीं से पहले शुरू करेंगे. ओके, और फिर उसके बाद हमारा जो आज का टॉपिक है उसके ओर बढ़ेंगे. ओके फ्रेंड्स, या योर मम्मा वॉइस इज गेटिंग गाइस. ऑलराइट, सो फ्रेंड्स, ओके, मेरी आवाज सब तक पहुंच रही है ठीक से? यस सर, पहुंच रही है. यस सर, योर वॉइस ऑडिबल. वेरी गुड. ओके, मेरे कंट्रोल विंडो एनडीए मेनू प्रेफरेंसेस सब मेनू सेटिंग्स एस Preferences sub-menu key, settings S. Participants can now see their NDA setting. General, normal context, 214. Change, void variant, rate, rebootage, slider 65 alt plus P. Rebootage checkbox, check audit, slider 65 alt plus P. 64, 60. Sir? 45, 46, yes. 48, 40, 50. Sir, itni tez awaz mein kar lete aap itni fast speed. Sorry? 56, 57, 58, 58, 58, 58, 58, 58, 58, 64, 65. मैं तो बहुत बार ट्राई किया, मुझे होता ही नहीं है, कैसे कर लेते हो? अरे इतना मुश्किल नहीं है, जब आपको मतलब आप जब उसको जब आपका मतलब कैसे डेली वर्क है ना आपका, ये तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन मैं डेली करता हूँ ना ये चीजें. 69 39 38 30 36 35 34 33 32 31 32 rate to fit and follow head rough breath the name automatic button press and cap save deep for use okay cancel button okay button mail inbox google chrome phase visited link search link images link maps link. Okay, table column so 2 minor sin. Column 3 link AI accommodation in Mumbai ISO new have out of table visited link search link. WhatsApp desktop document chat list table Nandan Gupta 1803i Nandan right. Please check your email row. All in one. Desktop list Zoom 7 of 33. All right, meeting so friends. Control row meeting. Acha, meri screen reader bhi awaz bhi theek se sunai de rahi hai? Yes sir. Yes sir. Yes sir. Okay, very good. Yes sir. Wait. Okay, superb guys. Okay. Yes, sir. Yes. Mute currently unmuted. Alt plus A button. Zoom row 1 column 2. Meeting controls mute current folder view list. Run dialog. Type the name of a pro. D O C U M E N T S. Text unavailable. Documents window preview level 1 is PC not selected XP items view P Paravartan P points to talk P practical resume evening slot 48 of 67. Okay guys, isko open karenge. Nahi ye nahi tha na right? Ruko later resume evening slot 48 of 67. Wo ye nahi tha. Meeting controls Zoom row 1 documents row 1 column documents window present group practical resume evening slot 48L custom office feedback up custom office templates 1L desktop list Zoom 7 of 33 run dialog type the name. Name of a program folder document or internet resource D selected 1 of 90. Your internet connection is unstable. Alert. Desktop list. Zoom. Sir, voice break ho rahi hai. Yes. Voice break ho rahi hai. Meeting control. Meeting. Wahi problem phir aa rahi hai sir. Nahi yaar, wo banda hai nahi. Matlab net. Nahi sir, voice ja rahi hai aapki. Aap aawaz aa rahi hai friends.
अच्छा मेरी भी नहीं आ रही है। अभी आई अभी आई अभी आई अभी आ रही है अभी आ रही है। ओके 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 फाइन फाइन ठीक है। Run more documents. Diamonds collapse 3 of 9 level 2. Items view list. Custom office templates. Feed backup. Custom op. Feed sound. Zoom 4 of 5. RD 6. Amrit. Anket. Anubna. A perfect. Boomikaput. Bulbul. Caller. Collabla. Combined. Derta. Demo 7. Drafted. Emails 20 of. Evening. Excel. Yes, demo 20. Evening letter 21 of 67. Evening letter word. Microsoft. Word document. Edit multi-line page 1. Section 1 date 18. Letter. Sir, voice break. Date 18. Sir, voice बहुत break हो रही है. आपकी आवाज़ ना बीच-बीच में break हो रही है, लेकिन बाद में ठीक हो रही है, फिर से break हो रही है. Shit. Along with the system. Blank. Date 18/01. Documents row 1, document. Evening letter word row 1, call evening letter word, Microsoft Word. Okay. Friends, abhi aa rahi hai awaaz? Yes sir, abhi aapki aa rahi hai. Yes, aa rahi hai sir, aa rahi. Blank, date 18/01/2022. Okay, hum sab, blank. Hum kahan pe the, last mein the, right? Page 2, spelling, department of tech, spelling error, man of, department, technical head. Fay is at land, regard, land, wheel, land, here is the, out of, dot, digitize, translate, dot, Telugu, land, listen, compute, spell, page 1, here is some, land, request you to look at this matter and please consider, land, here is some information, style, normal, calibri, 12, PT, default, land, request you to look at this matter and please, okay, so, hum, main aapko ye bata raha tha, basically, ki format kiya tha, right, aapko yaad hoga, last topic humne kal, subject, के बारे में चूज किया था जिसका हमने रखा था सब्जेक्ट लाइन हम प्लान सब्जेक्ट अप्रूवल फॉर 9 स्पेलिंग एरर फाइव डिवाइसेस कीबोर्ड डिवाइसेस राइट या मां सर आपकी आवाज ब्रेक हो रही है हमारा टॉपिक था आपको याद है सर वॉइस इज ब्रेकिंग अ लॉट सर आवाज बहुत ज्यादा ब्रेक हो रही है रुको रुको गाइस थोड़ा सा जस्ट वेट डॉक्यूमेंट रो 1 मीटिंग कंट्रोल रो मीटिंग कंट्रोल्स विंडो ऑटो नाउ म्यूट अलर्ट हमारे एक दूसरे की भी आवाज ब्रेक हो रही है ना कोई बताइए नहीं अभी आपकी क्लियर आ रही है आपकी क्लियर है बीच बीच में ब्रेक होने लग जाती है दीदी आपकी आवाज उधर से गाइस मेरी गाइस थोड़ा सा रुकिए ओके थोड़ा सा रुकते हैं ठीक है सर के पास ये भाई जो बोल रहे हैं इनकी वॉइस बहुत ज्यादा ब्रेक हो रही है सर के पास ही होती है खाली शफीक आपकी वॉइस भी ब्रेक हो रही है एक ही बार सभी म्यूट कर दोगे ना तो ऐसा ही होगा मेरे वहां तो करते हैं हेलो गाइस थोड़ा सा रुकिए प्लीज श्योर सर
ओके अब आवाज ठीक है गाइस? यस सर, यस सर, यस सर, यस सर, हेलो, यस सर, वेरी गुड, इट्स ऑडिबल, गुड. Auto setting drop down button. Okay, मेरे स्क्रीन रीडर की आवाज आ रही है सबको? Start video. Out plus V. Yes, sir. Okay, very good. Yes, sir. Evening letter word. Evening letter word. Microsoft Word document. Blank. Subject. Approval for 9 spelling error. Kaibo okay, devices. Okay, देखो guys, यहाँ पे हमारा subject line था. यहाँ तक हम कल पहुँचे थे, right? So subject line हमने कहा कितने पे रखा है? Style normal calibri 14 PT default color bold underline the line left line spacing. हमने subject को bold भी किया है. हमने उसका size 14 तक रखा है. और sir excuse me. Yes dear. सर एक बार सर कमांड्स बता दीजिए मतलब फॉर्मेटिंग पढ़ने की मैं को याद नहीं आ रही. कंट्रोल ए से कंट्रोल जेड तक कुछ भी याद नहीं आ रहा? नहीं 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 सर नहीं ये वाली नहीं सर जो फॉर्मेटिंग देखने की. अच्छा फॉर्मेटिंग देखने वाली. फॉर्मेटिंग देखने वाली कमांड है इंसर्ट F4 चाहे वो एनवीडीए हो चाहे जॉज हो. सर ये पूरे की है या एक की मतलब एक फॉर्मेटिंग एक लाइन की या पूरे डॉक्यूमेंट नहीं नहीं आपका जहाँ पे फोकस है वहां की. ओके सर इंसर्ट F4 सर इंसर्ट F4 नहीं इंसर्ट F हेलो एक्सक्यूज मी सर. यस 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 सर इंसर्ट F4 बोला आपने इंसर्ट F है वो. सॉरी सॉरी इंसर्ट F है वो इंसर्ट F सर इंसर्ट F4 से तो जो स्प्लिट होता है. नहीं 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 इंसर्ट F है वो. ओह यस ओके इंसर्ट F है वो. फाइल नॉर्मल कैलिब्री 14 एक्चुअली मैंने प्रेस वही किया लेकिन मैं बोला आपको गलत. सॉरी सॉरी ओके सो इट इज या सो इट इज इंसर्ट F only F for formatting. Okay so insert F4 wo jaws quit karne ke liye hai. Okay aur insert F hamara formatting check karne ke liye. But sir agar hame puri formatting check karni hai to uski command kya hai? Ye to agar cursor wahi pe ho to hum kar sakte hain. Us tarike se nahi kar sakte fir. Okay sir uske liye koi option nahi hai. Okay abhi at least theek hai. So basically, देखो आप पूरी फॉर्मेटिंग चेक करना हो तो हमें पता कैसे चलेगा कि कहां कहां का वो बता रहा है? देखो वही तो मैं कह रहा हूं कि अगर देखो आप जब फॉर्मेटिंग करते हो तो पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट थोड़ी ना फॉर्मेटिंग करते हो. आपको जो चीजें जरूरी है उतनी आप फॉर्मेटिंग करोगे ना राइट. सो थोड़ा सा हमें बस ये फर्क है कि आप पूरे डॉक्यूमेंट की फॉर्मेटिंग एक साथ नहीं देख सकते. आपको जो भी फॉर्मेटिंग देखनी है वहां पे आपको उस लाइन पे आपका फोकस लेके जाना है और इंसर्ट F प्रेस करना है देन यू विल बी एबल टू सी द फॉर्मेटिंग. हाँ एक बात और मैक आपको अगर लेट्स से हमें अगर हमारा जो फॉर्मेटिंग है वो हमें डिस्क्रिप्शन मतलब डिटेल में पढ़ना है. ओके तो जैसे आप इंसर्ट F4 ट्वाइस करोगे insert F4 twice दो बार मतलब insert की press करके रखनी है और दो बार फटाफट ऐसे. okay तो वो line से पड़ेगा. okay मतलब हर line पड़ेगा वो क्या मतलब आप format जैसे मैं बताता हूँ अभी ठीक है? yes sir एक बार करके दिखा दो. yes देखो plan subject approval for 9 spelling error Kaibo devices Blend. Formatting. Format. Style normal. Style normal. अब यहाँ पता है वो style normal. ये एक line में लिखा है. Calibri. Calibri. मतलब क्या? ये size है. Right? 14 PT. क्या बता रहा है वो? 14 PT. What is this? 14 PT. मतलब क्या? 14 point. Size है इसका 14. इस line का. Default color. Default color. Bold. मतलब जो डिफॉल्ट कलर रहता है ब्लू राइट आपका ब्लैक रहेगा है ना ब्लैक ऑन व्हाइट राइट डिफॉल्ट कलर बोल्ड. हाँ अब बोल्ड बता रहा है वो बोल्ड स्टाइल स्टाइल आपका बोल्ड है इस सब्जेक्ट को. अंडरलाइन अंडरलाइन भी किया है आपने वो बता रहा है वो
लाइन स्पेसिंग 1.1 लाइन, लाइन स्पेसिंग 1.1 लाइन, कितना आपने स्पेसिंग किया है आपका? यस सर, आप अप डाउन से कर रहे हो क्या? हां जी, अप डाउन से ही देख रहे हैं। ओके सर, line spacing 1.1 lines, line spacing, line spacing, line spacing, line spacing 1.1 lines. अगर इसको close करना है, ये पढ़ के आपका खत्म हो गया है, तो इसको escape key press करो। Evening letter word, Microsoft Word document edit multi-line page 1 section 1 blank. आ गया आप वहाँ पे, ठीक है? Spelling error manable project blank, subject approval for 9 spelling error Kaibo devices. अब guys ये हमने subject को देख लिया था, ठीक है? अब हमारी जो message body है पूरी, मतलब जो हमें नीचे message लिखा है description. यहाँ से लेके तो जो भी हमारा एंड है वो पूरा सिलेक्ट करना है हमें। Dear sir, selected. Greetings of Asbrook Carriage. Here is some carriage returns. Type, listen, translate, digitize, save. Here is the product. Care, we look. Care, regard. Carriage returns. Select. Fay is adder. Selected. Technical head consultant. Select. Department of Technology training. Selected. Manable project. Deepstem Foundation. Selected. ठीक है, अब ये मैंने सिलेक्ट कर लिया है. ओके, तो इसको हमें 12 पे लाना है. ओके, क्योंकि हमेशा आपके याद रखना है, आपका अगर सब्जेक्ट लाइन 14 पे आपने सेट किया है तो उसको हमेशा आपका जो नीचे वाला मैटर है जो इस हेडिंग के अंदर आता है उसको आपको दो साइज से कम रखना है. ओके, 1e plus 07. font, 1e plus 0, 1e plus 07. font. ओके, सो यस गाइस, पेज 2 स्पेल, डिपार्टमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी ट्रेनिंग, स्पेलिंग एरर मैनेबल प्रोजेक्ट, स्पेलिंग एरर डीपस्टम फाउंडेशन. ओके, सो गाइस यहाँ पे हम सबसे पहले ये देखते हैं फॉर्मेटिंग, मतलब इसका क्या साइज है. स्टाइल नॉर्मल कैलिबर 11 pt, डिफॉल्ट कलर लाइन लेफ्ट लाइन स्पेसिंग 10 point font 11 point 12 point font. ओके, तो इसको हमने 12 कर दिया. ओके, डिपार्टमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी ट्रिक, स्टाइल normal delivery 11 pt, default color line left line spacing 1.1. ये मेरा सिलेक्शन हिल गया था, इसको वापस सिलेक्ट करते हैं. Regard blank, regard blank, we digitize, translate as a means of English, come spelling it, pick here is plan, request trick as the subject line suggests, greetings of dear sir. So इसको वापस सिलेक्ट करते हैं. Dear sir, select read as a record, care, peer, care, type, listen, track, did say, here, care, wheel, care, read, care, play, text, ठीक है, तो ये पूरा सिलेक्ट हो गया है. अब इसका साइज बढ़ाएंगे. 1e plus 07. font, style normal calibri 12 pt, default color line left line spacing 1.1 lines. तो अब ये सारे, मतलब सब कुछ 12 पे सेट हो गया है. ओके, तो इस तरीके से आपको आपकी फॉर्मेटिंग पूरी करनी है. ओके, सो हमने फॉर्मेटिंग देख ली थी, हालांकि कल इतना ही रह गया था बताना, लेकिन नेट कुछ ज़्यादा ही खराब हो गया था कल, ठीक है. सो जिसके वजह से हमें वो मतलब हम नहीं कर पाए थे, ठीक है. मैं भी स्क्रीन शॉट स्टॉप करने वाला हूँ. ओके, मीटिंग कंट्रोल, मीटिंग कंट्रोल विंडो, स्टार्ट वीडियो, ऑल्ट प्लस वी. यस, सो गाइस सबसे पहले अब हम, जैसे कि आप, आपको पता है हम एक्सेल एक्सेस से देखने वाले हैं. सो सबसे पहले मुझे ये बताइए, जब हमने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, हमने जब हमने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का इंस्ट्रक्शन, हमने इंट्रोडक्शन देखा था, राइट? सो उस दौरान मैंने आपको इन चार एप्लीकेशंस का यूज़ बताया था, राइट? जिनमें से हमने एक तो कंप्लीट कर लिया. ओके, एमएस वर्ड हमने कंप्लीट कर लिया है. अब दूसरा जो एप्लीकेशन हम सीखने वाले हैं वो है, क्या है? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल. ओके, यस. सो एक्सेल का यूज़ हम क्यों करते हैं गाइस? सबसे पहले तो ये मैं जानना चाहता हूँ, और एक्सेल क्या है सर? एक्सेल का यूज़ मार्कशीट बनाने में, यानी बड़े-बड़े डेटा को अपने एक्सेल एक इलेक्ट्रॉनिक शीट होती है सर, जिसमें ऑफिस वर्क भी किया था, मैथमेटिक फॉर्मूले होते हैं उसका. हां मैं, ओके, यस महक बोलो. सर, सो एक्सेल इज बेसिकली एन इलेक्ट्रॉनिक शीट्स कंटेनिंग बिलियंस ऑफ रोज एंड कॉलम्स. इट इज बेसिकली अ टेबल टाइप शीट. एक एक्सेल करके हमें एक बुकमार्क, सॉरी, वर्कबुक मिलती है एक्सेल शीट की, जिसमें बेसिकली तीन शीट्स होते हैं एक्सेल शीट्स, और बेसिकली वो कैलकुलेशंस करने के लिए मैथमेटिकली, या हमारा डेटा जैसे सैलरी शीट, बेसिकली ऑफिसेज में यूज़ होता है सैलरी शीट बनाने के लिए, या मार्कशीट बनाने के लिए,
या बिल बनाने के लिए बिलिंग, क्योंकि क्या होता है कि जैसे अगर हम सर कैन आई कंटिन्यू, हेलो प्लीज गो अहेड एंड सर, तो यस यस, तो जैसे के लिए बेसिकली जैसे हम टेबल बनाते हैं सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में यूज करके, तो उसमें हम लिमिटेड रोज और कॉलम्स चुनते हैं, लेकिन इसमें क्या होगा, इसमें बिलियंस एंड मिलियंस में हमें रोज एंड कॉलम्स मिलेंगे, एंड क्या होगा जिसमें ज़्यादा लोगों का हमें डेटा कलेक्ट करना हो तो हम एक्सेल यूज़ करते हैं, क्योंकि ऐसे में अगर हम एमएस वर्ड का यूज़ करेंगे टेबल बनाकर तो उसमें पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा कैलकुलेशंस करने के लिए, अलग से रोज एंड कॉलम्स चुनो, फिर अगर मतलब बेसिकली बहुत टफ काम हो जाएगा, बहुत सारे घंटे लग जाएंगे, वेस्ट, इट्स कम्प्लीटली वेस्ट ऑफ टाइम। सो उसी के लिए हमें एक्सेल दिया गया है, तो उसमें एक्सेल का बेसिकली एडवांटेज यही रहता है कि उसमें हमें रोज एंड कॉलम्स खुद से नहीं चुनने पड़ते, जितने लोगों का डेटा हमें डालना होता है हम डाल सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के, कैलकुलेशन भी हम कर सकते हैं फॉर्मूला अप्लाई करके। थैंक यू, हियर आई कंक्लूड। Yes, members. किसी और को कुछ आवाज सब तक पहुंच रही है? ठीक ठाक? Yes, sir. Very sir, good. We can say Excel is a spreadsheet and it is divided in rows and columns. Okay. हाँ जी, और कुछ? सर, एक्सेल मतलब बेसिकली काम सर परसेंटेज निकालने के लिए आता है, और मार्कशीट तो सच में बनती है, और अधिक से अधिक लोगों का डेटा कलेक्ट हो सकता है। सर मुझे एक और पॉइंट यहाँ पे ऐड करना था, बेसिकली जैसे हम कैलकुलेशंस करते हैं तो एक्सेल हमारे कैलकुलेटर की तरह वर्क करता है। अगर हम मतलब बेसिकली जैसे मैंने 2+1 लिखा एक्सेल में, और अगर मैंने 2+1=1 लिख दिया, कोई भी मतलब गलत कैलकुलेशन लिख दी, तो वहाँ पे एलिप्सिस करके भी आ जाता है या क्वेश्चन मार्क करके, या वो बता देता है बेसिकली एक्सेल में, हमें पता चल जाता है कि कहाँ हमारा एरर है। yes, correct, correct, correct. सर ये भी कह सकते हैं कि एक्सेल एक रजिस्टर है सर, जिसमें हम रिजल्ट बना सकते हैं और सैलरी शीट बना सकते हैं। यस यस यस, ओके गाइस, यस, वेरी गुड गाइस, ओके, व्हाटएवर यू सेड दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट, एब्सोल्युटली फाइन, ओके, यस सर, लव, यस, ओके। सो द गाइस, हम इसको डिटेल में आज देखेंगे, ओके, आपने जो बताया वो बिल्कुल सही है, ओके। सो गाइस देखिए, जैसे आप सबको पता है कि हम एक्सेल में क्या क्या कर सकते हैं, राइट, आपने सबने बताया भी मुझे, लेकिन एक्सेल बना किस लिए है? यस राखी, बोलो कुछ कहना चाहती हो? ओके ओके, यस ओके सर, बना किस लिए, उसका भी आंसर मैं दे चुकी हूँ सर। यस यस यस, ओके। सो गाइस, यस, मैं आपने पहले ही बता चुकी है, राइट। सो बेसिकली जैसे महक ने हमने बताया कि हम बेसिकली हम जो है ऑफिस वर्क के लिए या फिर हमारे कैलकुलेशन बेस्ड फार्मूलाज जो होते हैं, उन फार्मूलाज का यूज करके हम कैलकुलेशंस कर सकते हैं। बिल्कुल एक हमारा जो लाइक हमारा जो कैलकुलेटर जिस तरह से काम करता है, उसी तरह से हमारी शीट्स भी कैलकुलेट मतलब कर सकते हैं, ओके। शीट्स, हमारे जो शीट्स के अंदर जो भी डिजिट्स है उनका भी हम कैलकुलेशन कर सकते हैं, ओके। सो गाइस, अगर सीधे और इजीएस्ट वे में उसको अगर समझा जाए तो ये कि देखो, ये सारा डेटा आप टेबल में भी रख सकते हो, लेकिन टेबल में आप कैलकुलेशंस का एक कॉलम भी करोगे और आपको उसको
करोगे भी ठीक है, लेकिन आप उसकी रिपोर्ट जो है जनरेट नहीं कर पाओगे राइट, उसका जो रिजल्ट है वो आप जनरेट नहीं कर सकते. ओके सो दिस इज द लिमिटेशन टू योर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड. ओके लेकिन अगर यही बात अगर आप देखो, सबसे पहले तो हमें जब एक्सेल हम बनाते हैं तो राइट उसमें आपको टेबल अलग से बनाना नहीं पड़ता, इट्स अ प्री डिफाइंड टेबल राइट, है ना मैं. सो ये हमारा प्री डिफाइंड टेबल होता है जिसमें आपको बस रोज और कॉलम्स ये होते हैं. ओके उसमें आपको आपका आपकी सारी इंफॉर्मेशन एक स्ट्रक्चर्ड वे में आपको रखनी होती है. ओके और उस ओवर इंफॉर्मेशन रखने के बाद लेट्स से अगर मैं रिजल्ट बना रहा हूँ सबका, ओके तुम लोग का मैं रिजल्ट बना रहा हूँ, और रिजल्ट में मैंने सबसे पहले लिखा नेम. ओके उसके बाद में मैं लिख सकता हूँ आपकी क्लास राइट, उसके बाद में मैं लिख सकता हूँ सॉरी क्लास तो खैर नहीं आएगी, क्लास तो हम शीट का नाम देंगे क्लास को. ओके लेकिन मैं आप क्या क्या लिख सकता हूँ, मैं नाम लिख सकता हूँ. ओके नाम के बाद मैं ये भी लिख सकता हूँ ओके मतलब पी से लेके तो पी सी डी ई एफ जी. ओके नाम के बाद मैं छह सब्जेक्ट्स के छह अलग अलग कॉलम्स कर सकता हूँ. ओके छह सब्जेक्ट्स के छह अलग अलग कॉलम ओके और उन कॉलम्स के नीचे मैंने सर योर वॉइस इज ब्रेकिंग वॉइस एक्सक्यूज मी सर वॉइस बहुत ब्रेक हो रही है. यस सर आवाज नहीं आ रही, अब तो आ ही नहीं रही, कुछ बोल रहे हो तो. हेलो यस सर आवाज आ रही है. यस अभी आ रही है सर अभी. ओके कहां से कट गई थी. अभी जब आप रिजल्ट बताना सर, जब रिजल्ट बनाना बता रहे थे उसके बाद. ओके सो गाइस आप जो है यहां पे बता रहे थे कि छह सब्जेक्ट हम डालेंगे. ओके तो छह सब्जेक्ट डालेंगे राइट. सो जैसे मान लो हमने ए में ए कॉलम में नेम का कॉलम कर दिया. ओके ए कॉलम के नीचे मतलब ए वन में हमने नेम का कॉलम कर दिया और ए टू से ए टेन तक मैंने सबके आपके नाम लिख लिए एक के नीचे. ओके उसी कॉलम में मैं उसके बाद में क्या करूंगा, बी से लेके बी सी डी ई एफ जी, बी से लेके जी तक मैं छह सब्जेक्ट्स के छह अलग अलग कॉलम करूंगा जिनमें मैं उन सब्जेक्ट्स के नाम दूंगा. समझ में आ रहा है मैं आपको क्या कह रहा हूँ. यस सर. तो क्या होगा, पर्टिकुलर उस कैंडिडेट के सामने उस सब्जेक्ट के मार्क्स आएंगे सारे, है ना. लेट्स से महक अगर अगर लेट्स से ए टू में अगर मैंने महक का नाम दिया है ओके नेम के कॉलम में, तो ई टू में लेट्स से महक का सब्जेक्ट है जियोग्राफी, तो बी टू में अगर मैंने जियोग्राफी लिखा है कॉलम ठीक है बी वन में, तो बी टू में जाहिर सी बात है महक के सामने होगा राइट बी टू, क्योंकि बी वन में महक का नाम है तो बी टू में जाहिर सी बात है महक का जियोग्राफी के मार्क्स होंगे उसके, है ना. तो इसी तरह से आप C2, T2 इस तरीके से आप कॉलम क्रिएट कर सकते हैं. ओके और उन कॉलम्स में फिर मार्क्स भरने के बाद आप जब टोटल का फॉर्मूला यूज करोगे तो वहां पे आपको आप रिजल्ट डिस्प्ले कर सकते हो ठीक है, अलग अलग फॉर्मूलाज अलग अलग फंक्शंस के यूज करके. लेकिन ये काम टेबल पे नहीं हो सकता. सो बेसिकली आपका अगर आपको लेट्स से आपको आपका बिजनेस अच्छी तरह से एनालाइज करना है, आपको डेटा एनालाइज करना है ठीक है, देखो टेबल में आप रख सकते हो लेकिन टेबल में आपको सिर्फ डेटा रिकॉर्ड रख सकते हो डेटा का ठीक है, उसको आप एनालाइज नहीं कर सकते किसी भी तरह से. ओके सो मेन कंसर्न इज आप डेटा एनालाइज कर सकते हो एक्सेल में. ओके चाहे वो बिजनेस हो चाहे फिर आपका वो पर्सनल कुछ भी हो. ओके आप बस आप उसको एनालाइज कर सकते हो. समझ में आ गया. यस सर. यस सो गाइस यहाँ पे मैं कुछ कहना चाहता हूँ. यस सर.
ओके सो गाइस यहां पे हम बात करेंगे और एक जस्ट वेट यस Yes, wait guys. Okay, so guys, सबसे पहले हम देखेंगे कि हम एक्सेल में जो हमारी जो जर्नी होगी एक्सेल की वो कैसी रहेगी आज. ठीक है, मतलब हम जो आने वाले दिनों में जो सीखने वाले हैं एक्सेल उनमें हम क्या क्या सीखेंगे. Yes, dear. तो बेसिकली मेरा क्वेश्चन था कि मेरे को बेसिकली नंबर बताया तो था कि एक एक्सेल शीट में कितने बेसिकली रोज एंड कॉलम्स होते हैं, एक बार इसे बता दीजिए ना. यस, डोंट वरी डियर. देखो हाँ, हम क्या करेंगे जब हम एक्सेल एक्चुअली हम जब शुरू करेंगे तब मैं आपको ये सारी जानकारी भी दे दूंगा. ओके, पर्टिकुलर डिजिट सब तो मुझे भी याद नहीं आ रहा. ठीक है, लेकिन मैं आपको बता दूंगा, डोंट वरी. ठीक है, वेट हम अभी चेक कर लेते हैं. ओके, लेकिन गाइस नहीं, रोज और कॉलम्स की एक प्री डिफाइंड मतलब क्या कहते हैं उसको, एक प्री डिफाइंड डिजिट्स है जो हम मतलब हमें मिलते हैं. ठीक है, एक्सेल शीट में हर एक्सेल शीट पता होना जरूरी है हम लोगों को. Yes. मतलब कितने तो है, शायद 10,48,000 मतलब कितने तो है पता नहीं अभी ज्यादा मुझे. हाँ, 10 million 48,576. हाँ, these are columns. Okay, these are columns. Yes. Okay. Yes. तो जैसे 16 में एक ही शीट आती थी वैसे ही 19 में भी एक ही शीट आती है बाय डिफॉल्ट. नहीं, आपको आजकल अभी नहीं, सुनो आपको है ना अभी आजकल तीन शीट्स मेरे ख्याल से मिल जाती है 16 में भी. हाँ, यस, 16 और 19 में भी आपको शायद मिल जाती है तीन शीट. हाँ, यस. ओके, नहीं 16 में आई गेस नहीं मिलती सर, एक ही शीट मिलती है. नहीं, तीन है 16 में, क्योंकि मैं भी 16 का ही यूज कर रहा हूँ. सर इंसर्ट कर सकते हैं शीट. हम लोग सबसे पहले हम सीखेंगे इस पूरे एक्सेल शीट में हम मतलब जैसे हमने बात की थी राइट, आपको जैसे हमने अभी बात की कि आप जो डेटा है उसको एनालाइज करने के लिए आप एक्सेल शीट का यूज कर सकते हो. ओके, सो हम आने वाले दिनों में ये सब कुछ सीखेंगे. ओके सो गाइस वेट यार, ये ऐसा क्यों हो रहा है पता नहीं चल रहा मुझे. ओके फ्रेंड्स, आवाज आ रही है अभी? यस सर. ओके ग्रेट, सुपर. ओके सो गाइस, जैसे हमने बात की थी कि आप सबको पता है हम एक्सेल शीट किस लिए यूज करते हैं, तो गाइस आगे चलते हैं. यस, सो सबसे पहले हम उसमें से सीखेंगे कि बेसिक स्ट्रक्चर एमएस एक्सेल कैसे होता है, लाइक उसका लेआउट. जैसे हमने वर्ड का लेआउट सीखा था राइट, वर्ड का हमने आपको बताया भी था किस तरह से कौन सी चीजें कहाँ पे, मतलब जैसे वर्ड का इंटरफेस होता है वैसे एक्सेल का भी होता है. ठीक है, लेकिन थोड़ा सा उसमें फर्क है, तो जब हम वो देखेंगे तो आपको पता चलेगा. उसके बाद हम सीखेंगे
एक्सेल शीट में नेविगेट करना, बेसिकली उसके लिए हमें कुछ डेटा चाहिए होगा, ठीक है, तो तब हम उसको देख सकते हैं। और गाइस उसके बाद हम उसके बाद देखेंगे रीडिंग कीज और सिलेक्शन कीज, जैसे हमने वर्ड में देखी थी, राइट। सो यहाँ पे भी आपको आप वो देख सकते हैं, ओके। हमें वो देखना ही है क्योंकि उसके बिना हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि सिलेक्शन कीज एक्सेल में जिसको आती है वो बंदा कुछ भी कर सकता है एक्सेल में, ठीक है। सो यस, डेटा एंट्री ये आपको सीखने की जरूरत नहीं है, आप बस आपको एक बार बता दिया जाए तो आप खुद से भी कर सकते हो, लेकिन मैं आपको बता दूंगा एक बार प्रैक्टिकल करके, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे फंक्शंस और फॉर्मूलास की। अच्छा, फंक्शंस और फॉर्मूलास इसमें डिफरेंस क्या है, कौन बता पाएगा? किसी को पता है या फिर किसी ने कुछ सुना है इसके बारे में? Yes guys. सर फॉर्मूलास मीनिंग तो पता है, बट आई डोंट नो व्हाट इज फंक्शन। ओके, अच्छा फंक्शन क्या है किसी को पता है? सर हम कह सकते हैं कि अलग अलग फंक्शंस को अप्लाई करके उसमें कुछ चेंजेस, कुछ फॉर्मूलास अप्लाई करने, मतलब जैसे प्लस माइनस, लाइक मल्टीप्लाई डिवाइड और जो होते हैं। करेक्ट, आप थोड़ा सा क्लोज हो आंसर के। यस मैक, आप बता सकते हो, शायद आपको आ पा गई है, आपको आ सकता है जैसे लगता है। हेलो महक। सर महक नहीं, राधिका यस। मैं तो सुन लिया, आपका सुन लिया मैंने। यस सर, महक दीदी ने आई थिंक लेफ्ट कर दिया, लेफ्ट हो गई थी। ओके सर, शायद नेटवर्क का इशू होगा उसके पास। ओके यस सर। सो यस, और कोई कुछ कहना चाहता है फंक्शंस एंड फॉर्मूलास के बारे में? सर फॉर्मूला उसे भी कह सकते हैं, जैसे हम परसेंटेज के लिए यूज करते हैं। ओके ठीक है, और मिनिमम मैक्सिमम ये कौन बोला? सर मैं राखी। ओके राखी, ठीक है, डोंट वरी। सो यस, ओके ऑलराइट। सो आपने जो भी कहा वो सही है, लेकिन बस थोड़ा सा फर्क ये है कि यस नाज़नीन आपको कुछ काम है क्या बाय द वे? पावर गई है, चार्जिंग नहीं है मोबाइल में, ऐसा भी कुछ है क्या? ठीक है कोई नहीं, लीव कर दो। ओके डोंट वरी। यस ओके ओके सर, थैंक यू, या मोस्ट वेलकम। ठीक है सो गाइस यहां पे ओके, सो फंक्शंस और फॉर्मूलास के बारे में आपको बताता हूं, ठीक है। तो फंक्शंस और फॉर्मूलास क्या है बेसिकली, जो आप हम मतलब देखो, सबसे पहले फंक्शन को समझते हैं तभी फॉर्मूला का यूज करो। ओके फंक्शन, जब तक आपको फंक्शंस नहीं पता तब तक आपको फॉर्मूला के बारे में जानकारी होना दैट इज नॉट अ सच अ, मतलब क्या कहते हैं उसे, इट्स नॉट अ डिजायर। ओके सो गाइस सबसे पहले फंक्शंस वो होते हैं जिनके मदद से हम फॉर्मूलास तैयार करते हैं। ओके अब एक्सेल में जैसे हम बता, मतलब एक्सेल में आपको पता है राइट, हमें एक्सेल किस लिए काम करता है? एक्सेल से हमें अगर डेटा एनालाइज करना है, कैलकुलेशंस और डेटा ये एनालाइज करना है, तो हम एक्सेल का यूज करते हैं। ओके सो अब कैलकुलेशन में आपको अगर फंक्शंस यूज करना है, फंक्शंस मतलब क्या? आपके ADMS एडिशन, डिविजन, मल्टीप्लीकेशन एंड व्हाट, सबट्रैक्शन। सर सबट्रैक्शन। यस एडिशन मतलब क्या? प्लस डिवीजन मतलब डिवाइड। ओके डिवाइड करेक्ट। यस मल्टीप्लीकेशन सर गुना करना, गुणाकार मल्टीप्लाई, हां गुना करना मल्टीप्लाई। यस यस मल्टीप्लीकेशन, है ना।
Yes. And subtraction? Minus. Minus. Correct. Okay. So without these, you cannot expect any formula. Right? These are the basic needs. Right? Yes. है ना? अगर आपके पास ये function ही नहीं है, तो formula किस चीज का बनाओगे? So these are the arithmetic operations. Okay, इसे हम कहते हैं arithmetic operations. Okay. So जब आप program programming सीखते हो तो programming में इस चीज का बड़ा ये मतलब importance है. ठीक है. तो खैर हम program की बात तो अभी नहीं करेंगे. लेकिन हम ये कह रहे थे कि ये चार basic arithmetic operations तो है ही. ठीक है. लेकिन साथ ही साथ हर चीज को define करने के लिए कुछ फंक्शन है. लेट्स से जैसे कि आपको अगर रैंक निकालनी है, राइट, आप रिजल्ट, आप जब रिजल्ट बनाते हो तो आपको फाइनल रैंक निकालनी होती है, राइट, रैंक नंबर वन, रैंक नंबर टू, है ना. तो उस रैंक को निकालने के लिए आपको रैंक लिखकर लेफ्ट मतलब ब्रैकेट में जो फॉर्मूला होता है वो देना होता है और फिर ब्रैकेट कंप्लीट करना होता है, राइट. सो ये रैंक फंक्शन यूज किए बिना आप उस फॉर्मूला को यूज नहीं कर सकते, है ना. तो ये दीज आर सम फंक्शंस, ओके, जिससे पहले फंक्शंस आते हैं और बाद में हम फंक्शन के बाद हम फॉर्मूला लिखते हैं, ओके. सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन योर फंक्शंस एंड फॉर्मूला. सर ऐसा कह सकते हैं कि फॉर्मूलाज को अप्लाई करने को चलाने के लिए फंक्शन की जरूरत है. यस, गेटिंग माय पॉइंट. ठीक है, जब हम इसको इसकी बात करेंगे, जब हम इसको सीखेंगे, हम इसको सीखेंगे भी, डोंट वरी, हम इसको प्रैक्टिकल भी देखेंगे. ओके, उसके बाद हम, अच्छा, उसके बाद हम देखेंगे मार्कशीट कैसे बन सकती है, राइट. हम आपको सबको पता है, लाइक आपको अपने स्कूल में भी देखा हुआ कि अगर लेट्स से आप में से अगर कोई स्कूल में पढ़ाता है तो आप आपके स्टूडेंट्स के मार्क्स आप मतलब रख सकते हो, रिजल्ट का मेंटेनेंस आप स्कूल में रख सकते हो. ओके, आजकल जब ये कंप्यूटराइज्ड सब कुछ हो रहा है तो आप रिजल्ट्स एक्सेल में बना के रख सकते हो बच्चों के, राइट. आप क्या कर सकते हो, एक रिजल्ट की लंबी चौड़ी लिस्ट, आपको अलग अलग शीट्स तैयार करने की जरूरत नहीं है. लेट्स से अगर कोई स्कूल 10th स्टैंडर्ड तक है, राइट, सो एक ही शीट बनेगी. ओके, और उसमें शीट नेम देंगे हम. ओके, लाइक फर्स्ट, एक पहली शीट का नाम होगा फर्स्ट स्टैंडर्ड, दूसरी शीट का नाम होगा सेकंड स्टैंडर्ड. ओके, तो इस तरीके से अगर हम 10 शीट्स तैयार करें एक ही फाइल में, तो एक ही फाइल में सब कुछ मेंटेन रहेगा, है ना. आपको अलग अलग ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी. ओके, अब ये काफी लोग क्या करते हैं कि अलग अलग शीट्स बनाते हैं, लेकिन छोड़ो, वो उनका मसला है. लेकिन हम इसको सीखेंगे, हम प्रॉपर मार्कशीट कैसे बना सकते हैं. ओके, उसके बाद हम उसके बाद सीखेंगे अटेंडेंस शीट्स कैसे बनाते हैं. ओके, आपने कभी बनाई है गाइस अटेंडेंस शीट्स? या फिर कभी सीखी है अटेंडेंस शीट्स कैसे बनती है? नहीं सर. ठीक है, चलो ये भी आपको सिखा देंगे. जिसमें अटेंडेंस लगती है अटेंडेंस शीट वो? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, सर. बनाई तो नहीं है सर, सुना जरूर है. सुना जरूर है, राइट. यस, तो हम ये भी सीखेंगे कैसे बनाते हैं, राइट, उसमें क्या क्या फीचर्स और फंक्शंस हम बड़ी आसानी से यूज कर सकते हैं, इफेक्टिव भी है, और किस तरह हमें यूजफुल है वो फंक्शंस, राइट. यस, अब हम बात करेंगे अगले, आगे हम सीखेंगे रेवेन्यू शीट. अच्छा, सबसे पहले रेवेन्यू क्या चीज है बताइए मुझे, किसको पता है रेवेन्यू के बारे में, कौन बता सकता है? रेवेन्यू मतलब क्या बेसिकली, आपका ओके, आपका जो लेट्स से रेवेन्यू मतलब क्या, रेवेन्यू मतलब जो जब कोई प्रोडक्ट बनता है तो उसका उस प्रोडक्ट पर किया जाने वाला जो एक्सपेंसेस है उसको हम कहेंगे रेवेन्यू, या फिर उसको इस तरीके से भी ले सकते हैं
ओके, अगर रेवेन्यू डिपार्टमेंट है तो आपका जो टैक्स होता है ओके, प्रोडक्ट्स के पीछे वाला जो आप टैक्स भरते हो राइट गवर्नमेंट के लिए, तो दैट इज ऑल्सो विल बी कॉल एज रेवेन्यू. ओके सो गाइस यहाँ पे अच्छा, अब यहाँ पे हम जो सीखने वाले हैं वो रेवेन्यू होगा ऑफिसेस के हिसाब से, लाइक बिजनेस के हिसाब से. ठीक है, लेट्स से अच्छा मेरी आवाज सब तक पहुंच रही है? वेरी गुड. ठीक है, सो रेवेन्यू मतलब क्या गाइस पता है क्या? लेट्स से लतिका आप हो लाइन पे? यस सर. ओके, लेट्स से लतिका एक कंपनी में लेट्स से लतिका एक कंपनी की ओनर है. ओके और लतिका के पास मान लो अराउंड 3000 एम्प्लॉइज है पूरे देश भर में. ओके इन ऑल कंट्री शी हैज एम्प्लॉइज 3000. ओके सो जाहिर सी बात है लतिका जो काम करती है, लेट्स से लतिका की कोई इंस्टीट्यूट है ओके जो डिसेबल्ड लोगों के लिए काम करती है राइट. सो डिसेबल लोगों के लिए प्रोडक्ट बनाती है. ओके ऐसी अगर कोई कंपनी है लतिका की, तो जाहिर सी बात है ओके वो प्रोडक्ट्स पर जो होने वाला एक्सपेंसेस है दैट विल बी कंसीडर एज योर रेवेन्यू, दैट रेवेन्यू पर एम्प्लॉय. ओके मतलब लेट्स से अगर लतिका वो मतलब जब कोई प्रोडक्ट बनाती है तो उस प्रोडक्ट को दुनिया भर में फैलाने के लिए या फिर लेट्स से दुनिया भर में उस चीज़ का अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें लगती है राइट. आपको जगह जगह घूमना पड़ता है ना, आपको जगह जगह आपका वो प्रोडक्ट शो करना पड़ता है ना. लेट्स से अब मेरा एग्जांपल ले लो. ओके मैं हमेशा कहीं ना कहीं ट्रैवल करता रहता हूँ, आप सबको पता है राइट. सो मेरा काम ही है मनोबल के साथ मनोबल को सब लोगों से जोड़ना राइट, और हमारे बीच जो भी मतलब इंफॉर्मेशन है उसको एक्सचेंज करते रहना, ये मेरा काम है राइट. सो लेट्स से अगर यहाँ पे अब मेरे ऊपर मेरे अब लेट्स से मैं महीने में दो या तीन बार मतलब कहीं ना कहीं जाता हूँ ओके ट्रैवल करता हूँ, या फिर लेट्स से महीने में कितने लेट्स से एक बार अगर भी अगर ट्रैवल करता हूँ ओके या फिर, तो वो ट्रैवलिंग का खर्चा प्लस आप जो लिंक आप देख रहे हो ठीक है वो लिंक पे जितना भी एक्सपेंसेस है ओके और लेट्स से आपको जो ऑडियो मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है ओके उसके लिए जितना एक्सपेंसेस है ओके. सो गाइस अनम्यूट करो प्लीज, इसका म्यूट है. ओके गुड ठीक है यस. सो गाइस जैसे मैं बात कर रहा था कि बेसिकली आपका प्रोडक्ट पर होने वाला जो एक्सपेंसेस है एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस जिसे हम कहते हैं राइट. सो बेसिकली आप देखो आपको मतलब आपको जो हम देखो अभी आपको हम यहाँ पे क्लासेस आप करते हो राइट. सो इस क्लासेस के लिए क्या क्या प्रोडक्ट्स रिक्वायरमेंट है, एक जूम लिंक रिक्वायर्ड है राइट, एक फैकल्टी रिक्वायर्ड है, तो इन सब पर जो होने वाला जो एक्सपेंसेस है दैट विल बी कंसीडर एज अ रेवेन्यू ऑफ दैट एम्प्लॉइज. ओके सो ये रेवेन्यू शीट कैसे जनरेट की जा सकती है, हर एम्प्लॉय के पीछे कितना रेवेन्यू खर्च होता है राइट, मतलब कितना पैसा मतलब एक्सपेंस होता है राइट, कितना एक्सपेंसेस हर एम्प्लॉय के पीछे आता है. सो इसको इसकी भी एक शीट हम जनरेट कर सकते हैं ओके. तो ये भी सीखेंगे, उसके बाद हम और एक चीज सीखेंगे यस सेल्स फॉर्मेटिंग. ओके सेल्स फॉर्मेट में आप क्या कर सकते हैं, आप सेल की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं. जैसे आपको कुछ अगर हाईलाइट करना है तो उसको आप बोल्ड इटैलिक ओके अंडरलाइन ये सब भी कर सकते हो. ओके सो इस तरह की सेल फॉर्मेटिंग है. आप करेंसी अप्लाई कर सकते हो, अब कब जरूरत पड़ती है और कैसे वो भी हम सीखेंगे. ओके सो बेसिकली सेल फॉर्मेटिंग हम इसमें कर सकते हैं. ओके ओके सॉर्टिंग एंड फिल्टरिंग डेटा. अब
सॉर्टिंग करना और फिल्टरिंग करना, इस चीज का मतलब क्या है गाइस? कौन बता पाएगा? सॉर्टिंग, सॉर्टिंग और फिल्टरिंग। यस गाइस, शूट योर क्वेश्चन। आई डोंट नो सर। अच्छा, किसी और को? अच्छा, सॉर्टिंग का वो होगा शायद ना, ए टू जेड और जेड टू ए। एंड फिल्टर यानी कि हमें जो डेटा की रिक्वायरमेंट है वो डेटा, फॉर एग्जांपल मतलब जो डेटा चाहिए। ओके, नहीं मैं एक्सेल शीट में नहीं पूछ रहा हूं। ओके, मैं इन जनरल मतलब पूछ रहा हूं। एक्सेल शीट में, एक्सेल शीट तो छोड़ो, वो तो बात देखेंगे हम, ठीक है। लेकिन सॉर्टिंग और फिल्टरिंग, इन दोनों वर्ड्स का मतलब क्या है? सर, फिल्टरिंग आई थिंक जैसे हम एक पिक्चर को फिल्टर्ड करते हैं, आई थिंक सो। ऑलराइट, सॉर्टिंग? सर आई डोंट नो, सॉर्टिंग। ओके ठीक है, तो गाइस पहले सॉर्टिंग देखते हैं, ठीक है। तो सॉर्टिंग क्या होता है पता है क्या? सॉर्टिंग यानी कुछ नहीं बट आपको लेट्स से कुछ चीजें सॉर्ट आउट करनी है। लेट्स से अगर आपने नाम का कॉलम सिलेक्ट कर लिया, ओके, ए से लेके तो जैसे ए टू से लेके तो ए 25 तक आपके सारे नाम हैं, ठीक है। तो आपने वो सिलेक्ट कर लिए और आप चाहते हो कि ये अल्फाबेटिकल वे में हो, मतलब ए से जेड तक हो, ठीक है। तो आप उस सॉर्टिंग फंक्शन का यूज़ करके आप उस तरीके से उस डेटा को अरेंज कर सकते हो। लाइक मतलब पहले ए से जितने भी लोग हैं वो सारे ऊपर आएंगे, उसके नीचे बी, उसके नीचे सी, इस तरीके से आप उस मतलब आप वो डेटा सॉर्ट आउट कर सकते हो ए से जेड तक, ओके। और उसी तरह से उल्टा भी उसको रख सकते हो, ठीक है। तो सॉर्टिंग मतलब क्या? आपका डेटा डिसेंडिंग ऑर्डर में या फिर असेंडिंग ऑर्डर में आप रख सकते हो, जैसे आपको चाहिए, ओके, बाय सीक्वेंस और उल्टा सीक्वेंस में, ठीक है। सो ये इसका ये सॉरी जॉस की आवाज नहीं हो रही। नहीं, मैं शेयर नहीं कर रहा हूं अभी स्क्रीन। ओके सर, ठीक है, डोंट वरी। सो गाइस उसके बाद हमने बात की फिल्टरिंग की। अच्छा, फिल्टर इस चीज का मतलब क्या है? फिल्टर देखा है ना सबने एकदम से क्लियर? यस, मतलब किसी चीज का साफ होना, मतलब साफ मतलब किसी भी चीज को साफ करना, जो प्योर चीज होती है। क्या बात है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। ओके, सब सही। यस, किसी को और कुछ कहना है? करेक्ट। ओके, सो यस गाइस, जो आपने बोला वो बिल्कुल सही है। ओके, आपका लॉजिक भी बिल्कुल सही है, मुझे पसंद आया। ओके, सो गाइस फिल्टरिंग मतलब क्या बेसिकली? जैसे हम एक एग्जांपल लेते हैं, ओके, आपके पास फिल्टर कूलर होगा, राइट, या वाटर फिल्टर होगा, है ना, आप किसी के पास अगर है तो। ओके, सो वाटर फिल्टर क्या काम करता है बताओ? पानी को साफ करता है। पानी को साफ करता है, अच्छे से, मतलब प्योर तरीके से, जैसे प्योर। यस यस, अगर लेट्स से पानी आपका किसी वजह से खराब हो गया है, ओके, तो वो क्या करता है जब आप फिल्टर ऑन करते हो? तो वो छान देता है जो गंदगी है। छान देता है, करेक्ट। ओके, सो जैसा आपको चाहिए उस तरीके से वो आपको दे देता है, ओके, मतलब पानी जब बाहर निकलता है उस कॉक में से तो वो प्योर होके निकलता है, राइट, वो फिल्टर होके निकलता है, ओके। इन द सेम वे आप एक्सेल शीट में भी इस तरीके से डेटा को फिल्टर कर सकते हो, गेटिंग अ पॉइंट? लेट्स से अगर मतलब सर जो एक्स्ट्रा डेटा होता है उसको हम निकाल सकते हैं और जो हमें निकाल नहीं सकते, ओके, देखो अगर फिल्टर की बात क्या है, आप निकाल नहीं सकते, ओके, बस आप सर्च कर सकते हो। जैसे अगर वाटर कूलर है तो वाटर कूलर पानी निकालता नहीं है, जो पानी है उसको फिल्टर करता है, उसको प्योर करता है, उसको पीने लायक बनाता है। गेटिंग अ पॉइंट? यस सर, यस। वो ये नहीं करता कि सारा का सारा पानी अगर मतलब उस लेट से वो अगर प्योर नहीं है या फिर उसके अंदर कुछ खराबी है तो वो पूरा का पूरा पानी वेस्ट नहीं होता, उल्टा वो
उसको क्या प्रोसेसिंग हो गया उसका, क्लीन करता है, क्लीन कर मतलब ओवर साफ कर देता है उस चीज को, करेक्ट? ओके, यस सर, यस। सो इसी तरह से लेट्स से डेटा भी अगर आपको चाहिए तो डेटा आपका पूरा मतलब जो डेटा आपको फिल्टर करना है, लेट्स से अगर जैसे मैंने बोला अभी कि एहतेशाम के पास लेट्स से 3000 लोग काम कर रहे हैं और उन लोगों की सैलरीज जो है 5000 से लेके तो 1,00,000 तक की है, लेकिन मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए लेट्स से एहतेशाम की कंपनी में मैं भी डायरेक्टर हूँ और मुझे चाहिए कि एहतेशाम मुझे अपने कंपनी से 10,000 से 20,000 तक की जितने भी लोग हैं जिनकी सैलरी इन इस रेंज के बीच में है उन सारे लोगों की लिस्ट दो। ऐसे अगर मैंने एहतेशाम को बोला तो एहतेशाम क्या करेगा, अपने अकाउंट सेक्शन में वो दे देगा और अकाउंट सेक्शन में वो लोग क्या करेंगे फिर उसको, उनके पास पहले ही सारा रिकॉर्ड रहेगा राइट, किसको कितनी सैलरी मिलती है। सो वो क्या करेंगे, अब वो जाहिर सी बात है एक एक चीज थोड़ी ना ढूंढते बैठेंगे, बस पूरा डेटा सिलेक्ट करो, सैलरी का कॉलम राइट, वो अकाउंट का कॉलम जो भी है वो सिलेक्ट करो और फिर वहाँ पे फिल्टर अप्लाई कर दो, फिल्टर का फॉर्मूला अप्लाई करो। फॉर्मूलाज कैसे आप कैसे अप्लाई करते हैं वो देखेंगे हम बाद में। ओके, फिर उस तरह से फॉर्मूला यूज करके हम लेट्स से अगर 5 लोगों की सैलरी ऐसी है जो 10,000 से 20,000 के बीच में है तो उन 5 लोगों के नाम सबसे ऊपर हाईलाइट हो जाएंगे, गेटिंग अ पॉइंट, और बाकी सब नीचे चले जाएंगे। हमारा फिल्टरिंग ओके उसके बाद हम एलिमेंट्स मतलब एलिमेंट्स हम जैसे वर्ड में एलिमेंट्स इंसर्ट करना सीखा था हमने, अलग अलग चीजें हम इंसर्ट कर सकते हैं तो यहाँ पे भी हम कर सकते हैं, क्या क्या इंसर्ट कर सकते हैं वो हम बाद में देखेंगे, ठीक है। कंडीशनल फॉर्मेटिंग, ओके, कंडीशनल फॉर्मेटिंग वो है जिसमें आपको जो चीजें चाहिए अगर आप कंडीशन दो, ओके, मतलब लेट्स से अगर आपने ऐसा दे दिया कि जिन लोगों की सैलरी 25,000 से 30,000 के बीच में है उन लोगों को आप अगर ग्रीन कलर से हाईलाइट करना चाहते हो और फिर लेट्स से रेड कलर से हाईलाइट करना चाहते हो तो वो आप इस कंडीशनल फॉर्मेटिंग का यूज करके आप कर सकते हो। तो वो फॉर्मूला कैसे अप्लाई करना है मैं आपको बताऊंगा जब हम सीखेंगे इसको, ठीक है। उसके बाद डेटा वैलिडेशन, डेटा वैलिडेशन क्या है गाइस, पता है क्या डेटा वैलिडेशन? एक ऐसी चीज है कि लेट्स से एक तरह हम फॉर्म बना सकते हैं, ओके, जिसमें एक्सेल शीट में भी हम फॉर्म बना सकते हैं, ओके, जिसमें लेट्स से हम ट्रेनिंग फॉर्म अगर मैं बनाता हूँ, ओके, और मैंने वहाँ पे दिया है कि सारा लेट्स से आप सबने सब कुछ भर दिया, सारी डिटेल्स भर दी उसमें, ओके, नाम आपका, सिटी वगैरह सब कुछ भर दिया, लेकिन जब एज का कॉलम आएगा, अगर मैंने एज का दिया है कि 18 से लेके तो 30 उम्र जिनकी है इसके बीच में ही लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने क्राइटेरिया रखा है, तो अगर कोई 31 साल का बंदा है या फिर कोई लेट्स से 15 साल का लड़का है तो अगर वो अपनी एज जब डालेगा 15, ठीक है, और जब वो फॉर्म जब वो एज डालेगा 15 तो इंस्टेंटली उसको एक मैसेज मिलेगा, कस्टम मैसेज कि यू आर नॉट एलिजिबल फॉर दिस कोर्स। तो इस तरीके से इस तरह फॉर्म आप बना सकते हो, ओके। और भी कुछ बहुत सारे फीचर्स है इस डेटा वैलिडेशन के, तो ये भी हम आपको सिखाएंगे तब जब हम डेटा वैलिडेशन सीखेंगे, ओके, यस यस। हाउ टू क्रिएट अ रिपोर्ट बाय यूजिंग पिवट टेबल, ओके। पिवट टेबल क्या है पता है क्या गाइस? पिवट टेबल एक ऐसी चीज है, लेट्स से अगर राधिका की एक कंपनी है और राधिका एक प्रोडक्ट बनाती है, लेट्स से ब्यूटी प्रोडक्ट्स है राधिका के, ओके, और राधिका के जो सेल्स मतलब सेल्स मैनेजर है या उनकी जो सेल्स टीम है, ओके, उनका जो सेल्स डिपार्टमेंट है, तो राधिका के अंडर में लेट्स से
100 एम्प्लॉयज काम करते हैं जो अलग अलग रीजन में फैले हैं, साउथ ईस्ट नॉर्थ वेस्ट। ओके, सो जाहिर सी बात है हर महीने राधिका उनसे पूछती होगी कि कितने प्रोडक्ट्स सेल हुए और उनका रिकॉर्ड्स राधिका रखती होगी, राइट। सो लेट्स से अगर आपको उस पर्टिकुलर मंथ में कितने प्रोडक्ट्स कितने प्रोडक्ट्स आपके सेल हुए, अगर ये आपको अलग अलग नहीं निकालना, सब कुछ एक साथ जनरेट करना है, ओके, और कितना आपका बेनिफिट हुआ बिजनेस में, अगर आपको ये निकालना है तो आप क्या कर सकते हो, बस एक पिवट टेबल, आप वहाँ पे जाओ, पिवट टेबल का फंक्शन अप्लाई करो, ओके, डेटा सब कुछ ऑटोमेटिकली कंक्लूड होके आपके पास आ जाएगा, आपको कैलकुलेट करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिक वो कैलकुलेट हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। तो ये पिवट टेबल कैसे बनाते हैं वो भी हम सीखेंगे, ओके। ये बेसिकली जो सेल्स डिपार्टमेंट में जो लोग काम करते हैं वो बेसिकली, या फिर जो बड़ी बड़ी कंपनीज है वहाँ का जो सेल्स डिपार्टमेंट होता है, राइट। सो सेल्स डिपार्टमेंट में बेसिकली ये फॉर्मूलास यूज किया जाता है, ठीक है, पिवट टेबल का, जिसमें ऑटोमेटिक रिपोर्ट जनरेट होती है, बस कुछ सेकंड के लिए आप फॉर्मूला को अप्लाई करो वहाँ पे, जो भी हम बताएंगे वो, ठीक है, अकॉर्डिंग टू योर कंटेंट, जो भी आपका एक्सेल शीट में होगा उसके हिसाब से वो जनरेट हो जाएगी रिपोर्ट ऑटोमेटिक, आपको कैलकुलेट करने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है, विद इन अ सेकेंड वो रिपोर्ट तैयार हो जाएगी आपकी, ठीक है, जैसे आप वो फॉर्मूला अप्लाई करते हो। यस, ओके, सो इतनी सारी चीजें हम MS Excel में देखेंगे। सो कल से हम MS Excel हमारा स्टार्ट कर देंगे, और आई एम वेरी सॉरी गाइस, आज काफी सारा टाइम आपका वेस्ट हुआ, ऐसे ही कह सकते हैं, क्योंकि काफी बार थोड़ा सा यहाँ पे नेट का इशू आ रहा था। होप सो कल इंजीनियर भी हमारे आ जाएंगे और वो देख के जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। सो वी आर वेरी सॉरी फॉर, मतलब हमारे साइड से क्या कह सकते हैं, मतलब वी आर वेरी सॉरी फॉर दैट, ओके, क्योंकि जहाँ तक मेरा ख्याल है इतना टाइम हमारा नहीं जाना चाहिए उसी चीज़ में, ठीक है, लेकिन वो चला गया। सो गाइस, आई होप सो क्वेश्चंस आपके क्लियर है, आपको कुछ डाउट्स है तो आप पूछ सकते हैं यहाँ तक, और हम कल से फिर हमारा एक्सेल स्टार्ट करेंगे। नो डाउट, नो सर, डाउट्स तो, ओके, सो जैसे जैसे हम आगे आगे सीखेंगे तो डाउट्स बढ़ते चले जाएंगे, ओके, सो मेरे क्वेश्चंस हैं यहां पर। सर एक चीज पूछनी है कि सर जो मतलब आप अभी टेस्ट लोगे सैटरडे को, जो रिटन टेस्ट है, तो सर वो मतलब बेसिकली पहले तो 100 मार्क्स का था, तो सर अब भी मतलब वेट, शायद सैटरडे को टेस्ट नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैं खुद यहाँ पे नहीं हूँ ऑफिस में, जैसे कि मैंने बताया कि मैं खुद मतलब चंडीगढ़ आ रहा हूँ, उसके बाद पटियाला में मेरा प्लान है, राइट, और उसके बाद अमृतसर में भी शायद मैं चल जाऊँगा, ओके, सो वो भी एक चक्कर है, शायद फिर सैटरडे के दिन वो टेस्ट नहीं हो पाएगा, उसके वजह फिर वो हो सकता है अगले सैटरडे हो जाए, क्योंकि मैं 24 को या 25 के सवेरे को वापस आ जाऊंगा यहाँ पे, ठीक है, ऑफिस में। सो सोचा तो यही था कि मतलब इस सैटरडे कवर करेंगे टेस्ट, लेकिन मुझे जाना पड़ रहा है, ठीक है। सो गाइस, इस सैटरडे शायद टेस्ट नहीं हो पाएगा। यस, कुछ पूछ रहे था कोई? हाँ बोलो बोलो, आप कुछ पूछ रहे थे टेस्ट के बारे में। सर मेरा ये क्वेश्चन था कि हम लोग इसमें वी लुकअप और एच लुकअप ये भी सीखेंगे। अरे हाँ, सॉरी, वी लुकअप और एच लुकअप रह गया था वैसे बताना आपको, ठीक है, लेकिन वी लुकअप और एच लुकअप भी सीखेंगे, बड़ी काम की चीज है, ठीक है। यस, सर एमएस वर्ड में जो मेलिंग टैब है सर वो भी हो गया था क्या? क्योंकि मैं मेलिंग टैब नहीं हुआ है, क्योंकि जब हम इंटरनेट नहीं सीखे हैं तो उसका चीज मतलब उसको अभी सीख के कोई फायदा नहीं है वैसे। ओके सर, ठीक है, जब आप इंटरनेट सीखोगे ना तब हम उसको सीखेंगे, मैंने एक्चुअली बताया भी था एक क्लास में। ओके फ्रेंड्स, अच्छा सर ये टेस्ट में सर कौन कौन से टॉपिक्स आ सकते हैं, क्योंकि मैंने काफी क्लासेस मिस किया है ड्यू टू एग्जाम। हमने कवर किया वो सब आ सकता है, लेकिन ज्यादातर क्वेश्चंस आपको आपको ज्यादातर क्वेश्चन जो है आपके होम टैब और आपके
इंसर्ट टैब से ही आएंगे, इतना मैं बता सकता हूँ आपको। ओके और बाकी सारे क्वेश्चंस आ जाएंगे जो मतलब और टैब्स में जितने भी ऑप्शंस जो ज़्यादा यूजफुल है हमारे लिए वो भी क्वेश्चंस आएंगे, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चंस आपको होम टैब और इंसर्ट टैब से आएंगे। ठीक है ओके सर। मैं ये कह रहा था कि सारे मतलब सर मैक्सिमम मार्क्स 800 ही होंगे ना सर? यस जो बंदे प्रैक्टिकल ले सकते हैं उनके लिए अलग टेस्ट होगी। ठीक है मतलब सेम टेस्ट होगी लेकिन रिटन टेस्ट एनी हाउ कॉमन हो रहेगी सबके लिए। एक्सक्यूज मी सर। यस सर इससे पहले भी कोई एग्जाम हुआ? सॉरी सर इससे पहले भी एग्जाम हुआ था? हां एमएस वर्ड का हुआ था ना सर? मैंने नहीं दिया था। हुआ था यस सर हुआ था। हां जी किसने नहीं दिया था? सर मैंने नहीं दिया था। प्रिया। अच्छा प्रिया आपने नहीं दिया था। ठीक है मैं आपको वो लिंक भेजता हूं आप वो दे दो कोई नहीं। सर वो एग्जाम मैंने भी दिया था एमएस वर्ड वाला। अच्छा ये कौन बोला? सलोनी। ओके मैंने आपको मैसेज भी किया था। यस यस डोंट वरी सलोनी मैं आपको सलोनी और प्रिया मैं आपको वो भेजता हूं। ठीक है आप वो दे सकते हो। सर यहां पे अटेंडेंस शीट की बात हो रही थी ना? हां सर हम ऐसे तैयार करते हैं उसको जैसे हम एक पेज लेंगे तो उसमें सर सबसे ऊपर तो एक नेम का कोलन करेक्ट करेंगे तो उसके बाद नीचे रोल नंबर के लिए उसके बाद सर जो हमारा सब्जेक्ट होगा उसके आगे जैसे सर हमारे पास बच्चे बीए की भी है बीएससी के भी है तो हम सारी क्लासेस सेलेक्ट कर देंगे तो उसके बाद हम डेट के लिए भी कॉलम सेलेक्ट कर देंगे फिर बच्चों को भेज देंगे ऐसे सर ऑनलाइन तैयार करते हैं तो उसके बाद सारे अपने नेम फिल कर लेंगे बट जो ऊपर क्लास है उसको सिर्फ टिक करना होगा भी हमारे बीएससी है या बीए है कुछ भी डेट के लिए भी सर ऐसे ही करते हैं। यस डोंट वरी गाइस। ठीक है हम जब प्रेजेंटेशन शीट सीखेंगे तो आपको यस वन क्वेश्चन आई हैव सर वो जो मैंने एग्जाम दिया था तो उसमें जो मार्क्स आए थे सर 66% आई एम नॉट सैटिस्फाइड सर आई थिंक सो सलोनी दीदी के कहने का मतलब सर ये है कि मतलब उन्होंने जो प्रैक्टिकल टेस्ट था ना एमएस वर्ड का वो नहीं दिया था। नहीं नहीं वो प्रैक्टिकल टेस्ट की बात नहीं कर रहे हैं वो रिटन टेस्ट की बात कर रहे हैं। उस एग्जाम को फिर से दे सकता हूँ क्या? So sweet. ठीक है लेकिन हाँ बोलो बोलो। 66 आए थे। कोई नहीं आप प्रैक्टिस के लिए अगर आप चाहो तो दे सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है। एक्सपर्ट का जो आप लिंक भेजने की बात कर रहे हैं एक टेस्ट का तो हमारा बेसिक। ठीक है सर। हाँ बोलो बोलो। नहीं ऐसा कोई टेस्ट हुआ था क्या बेसिक के बाद कुछ फॉर्म के थ्रू एमएस वर्ड का जो कि मुझे पता ना हो? नहीं सॉरी एमएस वर्ड का नहीं हुआ था बेसिक फॉर्म के ऑपरेशंस का ही हुआ था। हाँ वही बोल रहा हूँ। ओके एमएस वर्ड का भी होने वाला है सर। एमएस वर्ड का हुआ तो था जब आपने स्टार्टिंग में छोटा सा एक टेस्ट लिया था जब प्रैक्टिकल हुआ था वो प्रैक्टिकल था। अरे अरे एक मिनट सुनो एमएस वर्ड का टेस्ट उसमें नहीं था इंक्लूडेड उसमें सारे बेसिक ऑपरेशंस के क्वेश्चंस थे बेसिक कॉपी वगैरह हमने सीखा था ना डेस्कटॉप फाइल एंड फोल्डर मैनेजमेंट डायलॉग बॉक्स है ना ये सब सीखा था ना हमने उसमें तो वो सा था उसमें। अभी ये एमएस वर्ड हमने अभी किया है राइट सो एमएस वर्ड अभी करेंगे। नहीं सर वो तो सर ठीक है बट सर जब आपने स्टार्टिंग में होम टैब्स स्टार्ट किया तो उसके बाद सर होम टैब करने के बाद आपने एक छोटी सी टेस्ट लिया था छोटी सी ली थी टेस्ट चलो कोई नहीं आपसे बात करता हूँ फिर। ओके जहाँ तक हो सके कल ही ले लेंगे क्योंकि मैं परसों निकलने वाला हूँ यहाँ से। ठीक है क्या मैं दोबारा उस एग्जाम को दे सकता हूँ? दे दो कोई दिक्कत नहीं है वैसे। सर तो फिर मुझे भी वो फॉर्म भेज दीजिएगा सर। ठीक है भेज देंगे। ओके क्या बात है सैटिस्फाइड नहीं हो 66% आया तो सैटिस्फाइड नहीं हो इसलिए वापस देना चाहिए।
यस सर यस सर इस बार 100 में 100 आएंगे सर। क्या बात है, ठीक है Yes. सर ऐसे तो फिर सभी दोबारा दे देते हैं सर, सेटिस्फाइड तो कोई भी नहीं है मार्क्स से। तो सर ये बताइए आपके मार्क्स दोबारा मिलेंगे या फिर जो तब नहीं नहीं जो पहले हुआ था वही मिलेंगे। ये आप टेस्ट या प्रैक्टिकल मतलब या आपके प्रैक्टिस के लिए दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बस कंसीडर तो वही करेंगे जो पहले आए थे उस पर्टिकुलर पीरियड में जो आपने दिए टेस्ट। कोई बात नहीं सर, एक बार देखता हूं कि 100 में 100 आते हैं। मैं आप में सेटिस्फाई होना चाह रहे हैं, ठीक है। और बाय द वे गाइस, जैसे हम मतलब देखो मतलब कुल मिला के हमारे पास 9 यूनिट्स है, राइट, हमने पहले बात की थी, राइट। सो 4 यूनिट्स के बाद हम आपकी एक टेस्ट कंडक्ट करेंगे, तो वो जो मिड टर्म असेसमेंट होगी उसमें वो दैट विल बी कंसीडर फॉर योर फाइनल रिजल्ट, ओके। ये जो टेस्ट है यूनिट 1, यूनिट 2, यूनिट 3, यूनिट 4, ये टेस्ट नहीं कंडक्ट करेंगे, लेकिन यूनिट 4 के बाद जैसे हम यूनिट 4 कंप्लीट करते हैं तो उसके बाद जो हम टेस्ट कंडक्ट करेंगे वो होगा यूनिट 1 से लेके यूनिट 4 तक का पूरा, उसमें सब कुछ इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है, उस मिड टर्म असेसमेंट में। तो दैट टेस्ट विल बी कंसीडर फॉर योर दिस वन फाइनल रिजल्ट्स। सर यूनिट 1 सर यूनिट 2 मीनिंग सर मतलब सर किस हिसाब से यूनिट 1 यूनिट 2 सर मतलब? अच्छा अच्छा सुनो ओके। सो गाइस देखो, अब ये जो टेस्ट आप दे रहे हो, ठीक है, अभी ये जो आप अपने पहले यूनिट की टेस्ट दे दी, राइट, जो हमारे बेसिक ऑपरेशंस का यूनिट था। यस सर यस। तो उसके लिए आपने टेस्ट दे दी, राइट। सो इसके ये जो आप इसकी जो टेस्ट आपने दी है इसके मार्क्स हम फाइनल में कंसीडर नहीं करेंगे, मतलब फाइनल आपके जो रिजल्ट बनेंगे साल के एंडिंग में जब आप पूरा सर्टिफिकेशन कोर्स कंप्लीट करेंगे, ओके, तो उसमें ये मार्क्स नहीं पकड़े जाएंगे, ओके। उसी तरह से आप जब दूसरी यूनिट भी दोगे तो उसमें भी वो मार्क्स नहीं पकड़ेंगे हम, ठीक है, उसका स्कोर नहीं पकड़ेंगे। तीसरा यूनिट आप जब देंगे तो वो भी नहीं पकड़ेंगे। चौथा यूनिट के बाद जो आपकी मिड टर्म असेसमेंट होगी कोर्स के बीच में, राइट, यस सर, मतलब सर जब ये चारों यूनिट्स इकट्ठे आएंगे, हाँ तो चार यूनिट्स जब इकट्ठे आएंगे वो जो टेस्ट होगी आपकी, तो दैट टेस्ट वुड बी कंसीडर फॉर योर फाइनल वन फाइनल रिजल्ट, ओके ओके सर। सो यस सर यस ओके सर। सो इस तरीके से हो जाएगा वो। सो ये जो टेस्ट आपको मैं भी भेजने वाला हूँ, ओके, सलोनी और प्रिया और शायद और किसी ने कहा था भी गर्ल बॉयज में से भेजना भी टेस्ट मैंने दे दिया था पहले भी। मैं रोशन। अच्छा रोशन, ठीक है। तो आप क्या करो, यस मैं आप तीनों को कल कॉल करता हूँ, ठीक है, मैं आपको लिंक भी भेज दूंगा। और प्रिया आप और सलोनी मैं आपको हम जूम कॉल पे वो प्रैक्टिकल्स भी आपके दे लेंगे फटाफट, ठीक है। तो जिससे फिर एक्चुअली वो कल मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मुझे परसों निकलना है यहाँ से, सो कल ही अगर हो जाए वो बात तो अच्छी है ना। सो यस गाइस, ओके, सो गाइस आज रुकते हैं और हम कल मिलते हैं गाइस, ओके। हेलो सर। यस डियर। सर जो आप नोट्स अभी भेजने वाले हो मुझे भेज सकते हैं सर? यस आपको व्हाट्सएप पे मिल जाएंगे दोस्त। यस सर। नहीं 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 आएंगे ना नोट्स सर, जो मतलब रिटर्न नोट्स आएंगे, रिटर्न वाले बात करो सर। ओके रिटर्न वाले आपको भेज देंगे, डोंट वरी, ठीक है। एंड सर आपने जो मेल भेजा था उसमें दो फाइल्स है, एक प्रैक्टिकल इवनिंग का और एक आपका। हाँ तो देखो वो क्या करो, वो दोनों फाइल्स मतलब जो इवनिंग वाली फाइल है ना वो इवनिंग वाले हमारा जो ग्रुप है उसमें भेज दो, ठीक है, ओके सर। और बाकी मॉर्निंग वाला जो है ना, मॉर्निंग का जो ग्रुप है आपके नाम से है सर? हाँ, मेरे नाम से होगा, राइट, फयाज, और ब्रैकेट में मॉर्निंग स्लॉट ऐसे लिखा है। यस यस, ठीक है, तो वो जो फाइल है वो मुझे भेज दो पर्सनली। ओके सर, ठीक है सर। जो रिटर्न नोट्स है वो ग्रुप में आएंगे सर, मेल आपको मतलब करना पड़ेगा? मैं आपके ईमेल पे रिप्लाई लेता हूँ ना अभी, डोंट वरी, वो सारे ईमेल्स मेरे पास पड़े हैं, मैंने उसको डिलीट नहीं किया है, तो वो मेरे पास है, डोंट वरी। यस सर, आप किसी एक के मेल पर भी कर दो तो ग्रुप में सेंड कर सकते हैं वो, ठीक है। तो एहतिशाम मैं आपको मैं काम करता हूँ, एहतिशाम मैं वो आपको भेजता हूँ, फिर वो सब आप वो जो मटेरियल है
उसको व्हाट्सएप पे डाल देंगे तो सबके पास ऑटोमेटिक आ जाएगा। श्योर श्योर सर, मैं कर दूंगा। और मैं मॉर्निंग बैच में भी सेंड कर दूंगा सर। यस यस यस, ओके सर। फाइनली आप ही भेज दीजिए ना वो व्हाट्सएप पर। अरे नहीं, वो यहाँ से हो नहीं रहा है मेरा, मतलब वो व्हाट्सएप जो है ना मेरा, वो मतलब उतना एक्सेसिबल नहीं है लाइक, ठीक है। तो मेरे पास एक्चुअली क्या हो जाएगा कि मैंने मेरे पीसी में सारे फाइल है, मेरे मैं मोबाइल में एक भी फाइल नहीं रखता वैसे, टू बी वेरी फ्रैंक। क्योंकि इससे ये हो जाता है कि फिर मोबाइल का जो बाकी का मेरा जो मतलब उसका यूज़ है तो थोड़ा सा उस पर इफेक्ट पड़ जाता है। सर आप पीसी में टेलीग्राम यूज नहीं करते हो? नहीं, टेलीग्राम मैं फोन पे यूज करता हूँ ज्यादातर। ओके, नहीं उससे भी एक मतलब बेनिफिट होता है, फोन से पीसी में या पीसी में पीसी से फोन में डेटा लेना हो सकता है। उसका एक डिफरेंट क्लाइंट है सर, अनिग्राम बोलकर। हाँ, यूनिग्राम है वो। हाँ यस सर। कैन आई लीव इट? सो आई सर एक्चुअली आई एम गेटिंग लेट फॉर डिनर, क्लास हो चुका है। ओके सो यू गो अहेड। Okay guys, so ho jayega ka, have a good time, okay, and have a good okay, sir, night bye, ahead. Bye. Okay sir, good night. Yes, thank you.